Hello, good morning everyone. My name is Sumesh Pathak, Assistant Professor, Department of Management Studies, Uttarakhand Open University. The topic for today's lecture is job analysis. So before we go into the topic, we need to know what exactly a job is. So job is a set of assigned duties and responsibilities assigned and given to an employee by an organization for which an employee is paid either in salary or in wage or in cash or in kind. Now, the topic for discussion, like we've discussed, is job analysis. What exactly it is? So it is a process of data gathering in which the job analyst, he has to be a person who is expert in collecting the analysis part or determining the analysis part. He determines what the employee actually does on the job, the required qualifications needed to perform those duties, and the context in which the work is performed. Job analysis can be conducted for existing and always and also for the anticipated jobs, right? तो उसका क्या मतलब हुआ कि जॉब एनालिसिस जो किया जाता है वो या वो एग्जिस्टिंग जॉब जो अभी चल रही है उस पर भी और जो आने वाली जॉब है उसके उसके लिए भी किया जाता है एनालिसिस पार्ट. What exactly job analysis is? It is the process that inculcates job description plus job specification. अब वो क्या है, we'll read about it in the next slides. So job analysis is a systematic investigation of duties and responsibilities necessary to do the job, under what circumstances it is performed, and what qualifications are exactly required to do the job is the part of analysis. It is the process of studying and collecting information and relating to the operations and responsibility of a specific job. Usko kyun hum karte hain? Because we have to undertake these listed parameters. जैसे पहला ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग के लिए क्या मतलब हुआ, ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग का मतलब है कि व्हाट इज़ द अमाउंट ऑफ नंबर रिक्वायर्ड टू डू अ पर्टिकुलर जॉब इन अ कंपनी. द सेकंड इज रिक्रूटमेंट, देन सिलेक्शन, ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट, द इवैल्यूएशन ऑफ द जॉब, परफॉर्मेंस अप्रेजल, वर्कफोर्स प्लानिंग एंड कॉम्पेंसेशन. वी रीड अबाउट इट ईच ऑफ दीज इन द नेक्स्ट कमिंग स्लाइड्स. What are the steps and procedures of determining of or conducting job analysis? पहला हमारा क्या होगा कि we have to know the purpose, कि why are we conducting the job analysis part. Then we have to identify the jobs that are to be analyzed. ठीक है, पहला आपने purpose आपने determine किया, फिर आपने identify किया उस job को जो आपने analyze करनी है. Then you have to review the background data of that particular job. Okay, then planning, collecting, executing the job analysis data. डेटा रॉ फॉर्म में होता है, आपने प्लान करना है, उस डेटा को कलेक्ट करना है, फिर उसको डेटा को रॉ फॉर्म से आपके जो एग्जीक्यूटिबल फॉर्मेट में है उसको लाने में उसको एनालिसिस करना है. देन यू हैव टू आइडेंटिफाई जॉब डिस्क्रिप्शन, देन आफ्टर दिस यू हैव टू क्रिएट जॉब स्पेसिफिकेशन, एंड देन द पीरियडिक रिव्यू ऑफ एवरीथिंग दैट यू हैव ऑलरेडी डन टिल टाइम. ओके, तो ये स्टेप्स हैं, टेक केयर ऑफ दीज स्टेप्स. देन वी हैव टेक्निक्स एंड मेथड्स ऑफ जॉब एनालिसिस. There are a few methods जिनसे आप job analysis करते हो. पहला है conversation, then questionnaire method, observation, checklist, diaries and reports, self-description, and then hierarchical analysis. First one is conversation. So what exactly conversation is? Like two people talking to each other is a conversation, right? An employer talking to an employee is a conversation. दो लोगों के बीच के संवाद को कहते हैं conversation. So in a company, it is usually held within or with the employees. All the collected data have to be verified with the manager or the person who is supervising those employees. Okay, he can be a manager, can be a team leader, anything. The most important matter are the level of independence, typical problems like level of difficulty a person is facing while doing a job, what are the exactly qualifications, if he is qualified enough to do a particular job or not. What are the skills needed to perform an individual or a concentrated task? तो इसका advantage क्या होता है, एक flexibility आपको provide करेगा. ठीक है, it's simple because it's just a conversation kind of a technique. तो ये simple होता है conduct करने में, and it's flexible also. कहीं पर भी आप अपने उसके workforce area में और किसी cabin में, आप किसी manager के cabin में आप बस one to one conversation हो सकती हैं. तो इस तरीके से we can take care of the advantage of the conversation part. देन डिसएडवांटेज क्या है, इट्स टाइम कंज्यूमिंग, राइट? टाइम कंज्यूमिंग कैसे है, बिकॉज देर वुड बी नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ इन अ कंपनी. अब हर किसी एम्प्लॉय को यू उसके वर्कफोर्स पे जाना एंड और टू कॉल दैट पर्सन इन टू योर केबिन
इट्स अ टाइम टेकिंग टास्क, उससे पूछना कि वट आर द प्रॉब्लम यू आर फेसिंग, लेवल ऑफ इंडिपेंडेंस में कोई इशू तो नहीं है, या जो अभी टिपिकल प्रॉब्लम्स आती है डेली डेली जो वर्किंग आवर्स में प्रॉब्लम आती है, क्वालिफिकेशंस के रिगार्डिंग, स्किल्स उसके प्रॉपर हैं या नहीं, वो पूछने में इट टेक्स टाइम, दैट्स अ लेबोरियस टास्क टू डू, सो दैट्स कैन बी काउंटेड एज अ डिसएडवांटेज ऑफ अ कॉन्वर्सेशन मेथड. देन द सेकेंड वन इज क्वेश्चनेयर, राइट. क्वेश्चनेयर क्या होता है कि इट्स अ सेट ऑफ क्वेश्चंस, दिस इज फिल्ड जनरली बाय द एम्प्लॉयज एंड इट्स वेरीफाइड बाय द मैनेजर और द टीम लीडर, अगेन द सेम थिंग दैट वॉज डन इन द कॉन्वर्सेशन पार्ट. हियर क्रूशियल इज द नेचर ऑफ द क्वेश्चनेयर, ठीक है, दैट नीड्स टू कंटेन सिंपल ट्रांसपेरेंट एंड अंडरस्टैंडेबल क्वेश्चंस, ठीक है. अगर आप डिफिकल्ट क्वेश्चन लिख दोगे जो एम्प्लॉय को समझ में ही ना आए तो वो उसको आंसर नहीं कर पाएगा. अगर वो क्वेश्चन को आंसर नहीं कर पाएगा दैट उसके बाद आपको जो डिसाइडेड या डिजायर्ड आंसर आप एक्सपेक्ट कर रहे हो वो नहीं मिल पाएगा. जब नहीं मिल पाएगा तो आप एनालिसिस किस चीज़ का करोगे, ठीक है. तो फॉर एनालिसिस टू बी कंडक्टेड योर क्वेश्चंस इन द क्वेश्चनेयर फॉर्मेट हैज़ टू बी वेरी सिंपल, वेरी ट्रांसपेरेंट एंड वेरी अंडरस्टैंडेबल, ठीक है, सो दैट कि जो भी उसे पढ़े वो समझ के उसे फिल कर ले. ओके, द एडवांटेज ऑफ इट इज इट्स यूजफुल फॉर एनालिसिस ऑफ मेनी जॉब पोजिशंस एंड सेव्स मच टाइम, ठीक है. अब आपने एक क्वेश्चन बनाया, यू फोटोकॉपीड इट और आपने अलग अलग डिपार्टमेंट्स पे या अलग अलग उनके सेक्शंस पे आपने प्रोवाइड करा दिया. द पर्सन, ऑल दैट पर्सन हैज़ टू डू इज द फिल द क्वेश्चनेयर. क्वेश्चनेयर फिल किया, यू टेक इट बैक, यू डू द एनालिसिस पार्ट, दैट्स इट. तो इसमें आपका क्या हुआ, आपका टाइम बचा, राइट. और क्योंकि ये अलग अलग लेवल्स के या अलग अलग डिपार्टमेंट्स पे या अलग अलग पोजिशंस पे अलग क्वेश्चंस बन सकते हैं तो आप बना सकते हो. और उसका आपने क्या करना होता है, यू हैव टू प्रिपेयर अ वन पेपर, देन यू जस्ट हैव टू फोटोकॉपी इट एंड डिस्ट्रीब्यूट इट. ओके, डिसएडवांटेज क्या है, अगेन इट इज़ टाइम कंज्यूमिंग एंड द एक्यूरेसी ऑफ द रिजल्ट्स डिपेंड्स ऑन द क्वालिटी एंड ऑनेस्ट आंसरिंग स्किल ऑफ द रिस्पॉन्डेंट्स, राइट. यू जस्ट हैव टू बिलीव दैट जितना भी लोगों ने क्वेश्चनेयर पे आंसर किया है क्या वो सही किया है. अब वो कुछ भी आंसर कर सकते हैं, राइट. येस का नो, नो का येस हो सकता है. और क्वेश्चनेयर्स भी दो किस्म के होते हैं, एक होता है ओपन एंडेड, एक होता है क्लोज एंडेड. क्लोज एंडेड का मतलब ये है कि यू हैव टू आंसर वेरी प्रिसाइसली, या तो येस में बोलो या तो नो में बोलो. ओपन एंडेड में क्या होता है कि यू हैव लेफ्ट द क्वेश्चन फॉर देयर ओन अंडरस्टैंडिंग. आपने एक सवाल पूछा, उसमें लोग अपने हिसाब से आंसर दे रहे हैं, देन उसका एनालिसिस करना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है. ओके, सो दैट्स वाई जो यहाँ पे क्वेश्चन है, वी ट्रेंड टू चूज क्लोज क्वेश्चन है. जब आपने जो सवाल पूछा आइदर से इन येस और इन नो. ओके, एंड द थर्ड वन इज ऑब्जर्वेशन, राइट. ऑब्जर्वेशन का मतलब आप सबको पता होगा, टू ऑब्जर्व समथिंग वेरी कीनली इन ऑर्डर टू एनालाइज कि क्या चल रहा है. सो ऑब्जर्वेशन में क्या होता है कि दिस रिक्वायर कॉन्स्टेंट प्रेजेंस ड्यूरिंग द वर्क वेन फुल इन्फॉर्मेशन अबाउट द जॉब इज बींग गैदर्ड, एक ड्यूरेशन ऑफ टास्क, कोई टास्क कितनी देर तक चला, उसका मेथड क्या है उसको करने का, कौन सा प्रोसीजर, कौन सी टेक्निक इन्वॉल्व हो रही है, ऑल दिस कैन बी मॉनिटर्ड ड्यूरिंग द ऑब्जर्वेशन पार्ट. ओके, तो इसका एडवांटेज क्या है, इट्स वेरी ऑब्जेक्टिव, राइट, बिकॉज यू ऑब्जर्विंग द मैनेजर और द टीम लीडर और द पर्सन हु इज सुपरवाइजिंग इट, वो ऑब्जर्व कर रहा है बैठ के कि हाँ एग्जैक्टली ये काम यहाँ पे चल रहा है. तो इट्स वेरी ऑब्जेक्टिव, एक ऑब्जेक्टिव लेके वो चला. एंड इट्स ऑब्जेक्टिव मतलब क्या होता है कि आपने यहाँ से वहाँ भटकना नहीं है, राइट. जो चीज़ आपको चाहिए वो आपको सामने पे दिख रही है होते हुए, तो आप उसका ट्रैक रिकॉर्ड रख सकते हो. तो और ऑब्जेक्टिव है तो उसका क्या फ़ायदा है कि यूजफुल फॉर मेनी की एंड वाइटल पोजिशंस, राइट. कोई मैनेजर अगर किसी को ऑब्जर्व कर रहा है काम करते हुए कि वो कैसा काम कर रहा है, उसका रिजल्ट भी बताता है. बट एक मैनेजर की कीन ऑब्जर्वेशन होती है दैट गोज थ्रू द आई ऑफ द मैनेजर, उससे पता चलता है कि वो काम किसी के लिए मैनेजर की नज़र में कितना अच्छे तरीके से हो पा रहा है. सेकंड वन डिसएडवांटेज इसका क्या है कि इट्स वेरी टाइम कंज्यूमिंग, बिकॉज ऑब्जर्वेशन एक दिन की नहीं होती है, इट्स अ लेंथी प्रोसेस, राइट. इट समटाइम्स इट टेक्स वीक्स, समटाइम्स इट टेक्स मंथ्स और अ फ्यू मंथ्स, तो इट्स टाइम कंज्यूमिंग. तो हर पोजिशन के लिए वो सूटेबल नहीं होता. अगर आपको कहीं पर ऐसी पोजिशन में आपने जल्दी से किसी का प्रमोशन करना है सपोजिटली, या आपको एक पोजिशन में कोई ऐसा हायर करना है जहाँ पे आपको जल्दी चाहिए कोई एम्प्लॉई, या उसको आपने प्रमोशन देना है या किसी दूसरे जॉब में शिफ्ट करना है, तो वहाँ पे कुछ प्रोसेसेस जैसे ऑब्जर्वेशन टाइप सूटेबल नहीं है, बिकॉज इट रिक्वायर्स मेंटल एक्टिविटीज़ टू बी कंसिडर्ड, ठीक है, जो कि कुछ कुछ चीज़ें ऑब्जर्वेबल नहीं होती हैं. आपका काम रिजल्ट सी, जो क्वान्टिटेटिव चीज़ें होती हैं वो ऑब्जर्वेटरी होती हैं या ऑब्जर्वेशन में आ जाती हैं, लेकिन जो क्वालिटेटिवनेस होती है, किसी का नेचर कैसा है, कौन काम को किस तरीके से कर रहा है, उसका तरीका क्या है, किसी चीज़ को ऑब्जर्व नहीं किया जाता,
आप सिर्फ क्वांटिटी में मेजर कर सकते हो चीज़ों को, क्वालिटी में मेजर नहीं कर सकते हो. राइट. द फोर्थ वन इज़ चेकलिस्ट. द क्वेश्चन है जो इसमें यूज़ होता है चेकलिस्ट में, इट्स वेरी स्ट्रक्चर्ड. स्ट्रक्चर्ड का मतलब क्या हुआ कि आपके बहुत सिंपल और टू द पॉइंट आंसर क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, जिनका सवाल का आंसर सिर्फ येस या नो में होगा. ओके. चेकलिस्ट में होता है ना, यू जस्ट टिक द चेक. आपने कहा ये आपके पास है, आपने ये बोला येस, ये है आपके पास है, आपने बोला नो, तो येस या नो में टिक होगा. तो उसका एडवांटेज क्या है, इट्स वेरी सिंपल, क्योंकि आपके क्वेश्चन इतने स्ट्रक्चर्ड हैं कि जो भी जिसके पास वो क्वेश्चन जा रहे हैं वो देख के येस या नो में टिक कर पा रहा है. राइट. और क्योंकि ये सिंपल है तो इट्स वेरी गुड फॉर मेनी वेरी जॉब पोजिशंस. डिसएडवांटेज अगेन द सेम थिंग, टाइम कंज्यूमिंग. जनरली बहुत सारी जो इतने ऑब्जर्वेशन टेक्निक्स दे रखी हैं जॉब एनालिसिस की, उनका मेन कंसर्न डिसएडवांटेज यही है कि दे ऑल आर टाइम कंज्यूमिंग. ओके. देन फॉर द फिफ्थ वी हैव सेल्फ डिस्क्रिप्शन. अपने आप को सेल्फ डिस्क्राइब करना, ठीक है. दिस इज अ रिटन डिस्क्रिप्शन ऑफ द जॉब एंड द टास्क मेड बाय द एम्प्लॉय. ठीक है. इसमें एम्प्लॉय बताता है कि मैंने क्या किया. वो अपना रिटन डिस्क्रिप्शन देगा जॉब का, और जो उसे टास्क दिए गए हैं वो अपने डिस्क्रिप्शन देगा कि हाँ मैं कर पाया, ये मुझसे हुआ, ये काम मुझे अच्छे से आता है. ठीक. एडवांटेजेस क्या हैं कि कोई प्रिपरेशन स्टेज नहीं होती, एंड इट्स वेरी एक्सटेंसिव. एक्सटेंसिव क्यों है, क्योंकि अगर मैं एज एन एम्प्लॉय मुझसे कुछ पूछा जाता है कि आपने आपको सिर्फ डिस्क्राइब करो, तो मैं कुछ भी लिख सकता हूँ जो शायद नेसेसरीली रिक्वायर्ड हो कंपनी की के एनालिसिस के लिए या नहीं हो. तो वहाँ पे जो जो एनालिस्ट हैं, जो टीम ऑफ एनालिस्ट एक्सपर्ट्स की, उनको थोड़ा मुश्किल हो सकती है समझने के लिए कि व्हाट आई एम ट्राइंग टू से. राइट. डिसएडवांटेज क्या है इसका, डिफिकल्टीज ड्यूरिंग राइटिंग ऑफ डिस्क्रिप्शन. ऑफकोर्स हम सारे के सारे अडेप्ट नहीं होते हैं राइटिंग में, अपनी चीज़ों को लिखने में, समझाने में बहुत लोग नहीं उतने प्रॉपर तरीके से कर पाते हैं. तो यहाँ पे क्या होता है कि क्योंकि हम अपने तरीके से चीज़ों को बता रहे हैं, तो उसमें ऑब्जेक्टिविटी को का एक तरीके से ऑब्जेक्टिविटी इज़ लॉस्ट एंड सब्जेक्टिविटी कम्स इन टू प्ले. ठीक है. जब सब्जेक्टिविटी आएगी तो हर इंसान अपने तरीके से चीज़ें बताना चाहेगा कि उसने क्या किया है, और जो एनालिस्ट है उसके लिए इट विल बी अ मोर टेडियस टास्क टू अंडरस्टैंड. राइट. कि क्या करना है, कैसे करना है. इसके लिए आप ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हो अपने एम्प्लॉय को, ठीक है, या उसे पहले से गाइडलाइंस बताते हो कि आपने ये गाइडलाइंस फॉलो करनी है, या ये आपके पॉइंटर्स होंगे, इसके अकॉर्डिंग आप अपने टास्क को डिस्क्राइब करो. बट क्योंकि आप बता रहे हो किसी को और आप उससे एक्सपेक्ट कर रहे हो कि हाँ एग्जैक्टली वैसा ही होगा जैसा आपने डिज़ायर किया है, तो वैसा एग्जैक्टली होता नहीं है. दैट्स वाई जो सेल्फ डिस्क्रिप्शन प्रोसेस है, इसके डिसएडवांटेज उसके एडवांटेज से थोड़ा ज़्यादा है. देन वी हैव डायरीज एंड रिपोर्ट्स. अब डायरीज एंड रिपोर्ट्स को आप ऐसे समझिए कि इट्स अ टास्क ऑफ रिकॉर्ड कीपिंग. ठीक है. ये डेली बेसिस पे किया जाता है, डिस्क्राइबिंग टिपिकल डे, या फिर आप आर टू आर बेसिस, या डायरी आप एक वर्किंग डे के बाद भी प्रिपेयर कर सकते हैं. कुछ लोग मंथली करते हैं, कुछ लोग वीकली करते हैं. ठीक है. ये क्यों आपको फ़ायदा करती है, बिकॉज डायरीज आर पर्टिकुलरली यूजफुल फॉर मैनेजरियल पोजिशंस. वो ध्यान देने के लिए, जो मैनेजर है वो ध्यान देने के लिए कि उसके डिपार्टमेंट में काम कैसा चल पा रहा है, जो जॉब उसे असाइन हुई थी क्या उसकी टीम प्रॉपर तरीके से काम कर पाई, जो काम करना था वो हो पाया, और जो नहीं करना है क्या उसको आपने टू डू लिस्ट बना के मेंशन किया हुआ है अपनी डायरी पे. अगर किया हुआ है तो उस डायरी के अकॉर्डिंग रिपोर्ट बनाई जाएगी, उस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग काम किया जाएगा. ओके. देन वी हैव हायरार्किकल एनालिसिस. हायरार्की का मतलब क्या होता है, एक प्रोसेस है अप साइड डाउन या डाउन साइड अप. ठीक है. कि यहाँ से कोई अगर एक एम्प्लॉई है जो लोअर लेवल पे काम करता है, वो किसको रिपोर्ट कर रहा है, फिर वो किसको रिपोर्ट कर रहा है, ऐसे करके हायरार्की चलती है बॉटम टू द टॉप. ठीक है. इसका क्या है, इसके एनालिसिस आप कैसे करोगे कि दिस डिवाइड्स ड्यूटीज इनटू हायरार्किकल सेट ऑफ टास्क एंड सब टास्क. ठीक है. क्योंकि हायरार्की में आपने पोजीशन वाइज टास्क डिवाइड कर दिए, तो उसके टास्क सब टास्क बन जाएंगे. सो दिस मेथड शोज दैट ऑल द टास्क इन अ क्लियर एंड ट्रांसपेरेंट वे, बिकॉज प्रॉपर हायरार्की इज फॉलोड. तो जितने भी आपके टास्क हैं देट आर ट्रांसफर्ड ट्रांसपेरेंट, और एक प्रॉपर स्टैंडर्डाइज तरीके से होगा. ठीक है. वर्किंग कंडीशंस आपको देखा जाएगा कि प्रॉपर तरीके से हैं. और जनरली ये ब्लू कॉलर पोजीशंस के लिए होता है. ब्लू कॉलर पोजीशंस होती हैं आपकी जो लो लेवल पे काम करने वाले लोग होते हैं, जो आपके बेसिकली इम्प्लीमेंटेशन पे जो काम कर रहे हैं. राइट. तो उनको आप कैसे काम करा सकते हो, ये हायरार्किकल एनालिसिस के थ्रू आप मेजर कर सकते हैं. इसका एडवांटेज क्या है कि टेक्स केयर ऑफ डिटेल एनालिसिस ऑफ गोल्स विद अ सेंस ऑफ अचीविंग देम. ओके. क्योंकि आपने वही बात हुई थी ना कि हायरार्की में आपने सेट कर दिया चीज़ों को, तो आपको पता है कि क्या काम किससे करवाना है
और उस जो काम कर रहा है उनको एक सेंस ऑफ अचीवमेंट भी होना चाहिए वो काम करने के लिए. ओके, देन वी हैव द डिसएडवांटेज, अगेन टाइम कंज्यूमिंग एंड रिक्वायर्स हाई कॉम्पिटेंसीज ऑफ द एनालिसिस्ट. कमिंग टू कॉम्पोनेंट्स ऑफ जॉब एनालिसिस, बेसिकली दो कॉम्पोनेंट्स होते हैं जॉब एनालिसिस के, एंड द थर्ड वन इज टू मेजर बोथ ऑफ देम. पहला है जॉब डिस्क्रिप्शन, द अदर वन इज जॉब स्पेसिफिकेशन. स्टार्टिंग विद जॉब डिस्क्रिप्शन, सो वॉट JD भी बोलते हैं इसको शॉर्ट फॉर्म में, कि जॉब डिस्क्रिप्शन इज अ रिटन स्टेटमेंट और एन ऑर्गेनाइज फैक्चुअल स्टेटमेंट ऑफ द ड्यूटीज एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज रिक्वायर्ड क्वालिफिकेशंस. इट टेल्स वॉट इज टू बी डन, हाउ इट इज टू बी डन, राइट. तो इसका क्या होता है, इट्स बेस्ड ऑन द ऑब्जेक्टिव इन्फॉर्मेशन दैट इज ऑब्टेन्ड थ्रू जॉब एनालिसिस. हमने जो भी देखा ना कि जॉब एनालिसिस में हम क्या देखते हैं कि क्या काम करना है, क्या करना है, क्या नहीं करना है, उसके एनालिसिस के थ्रू जो ऑब्जेक्टिव इन्फॉर्मेशन हमें मिलती है उसके बाद जॉब डिस्क्रिप्शन प्रिपेयर होता है किसी भी जॉब का, राइट. इसका काम, इसमें बेसिकली व्हाट डज इट इंटेल इज, इट आउटलाइंस द एसेंशियल रिक्वायरमेंट्स फॉर द वैकेंट पोजीशन. जो भी एक वैकेंट पोजीशन है किसी भी कंपनी में, उसकी रिक्वायरमेंट क्या है, जॉब रिक्वायरमेंट क्या है, उसको कहते हैं जॉब डिस्क्रिप्शन. सो जॉब डिस्क्रिप्शन बेसिकली डिस्क्राइब्स द जॉब टू द पोटेंशियल कैंडिडेट्स. जो आपके कैंडिडेट्स हैं जिनको अब आप एम्प्लॉई बनना है, पोटेंशियल एम्प्लॉयज बेसिकली, उनके लिए क्या इन्फॉर्मेशन दी जाती है. पहला, अ ब्रीफ इंट्रोडक्शन ऑफ द कंपनी एंड इट्स मिशन. ठीक है, कोई भी कंपनी का एक इंट्रोडक्शन दिया जाएगा सबसे पहले, छोटा सा इंट्रोडक्शन, और उसका मिशन क्या है कि वो किस विजन या मिशन पे काम करते हैं. फिर सेकेंड वन इज एन ओवरव्यू ऑफ द जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज, उस जॉब में क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज रहेंगी, जो भी पोटेंशियल कैंडिडेट कन्वर्ट होगा इनटू एन एम्प्लॉई उसको क्या काम करना होगा, दैट कम्स, उसका ओवरव्यू दिया जाता है जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज में. फिर जो नेसेसरी स्किल्स हैं, उसका जो कॉम्पिटेंसी लेवल्स है, जो नॉलेज है, क्वालिफिकेशंस रिक्वायरमेंट हैं, वो इसमें के कोई रेलिवेंट कैंडिडेट्स के पास वो ये चीज़ पजेस करते हैं या नहीं, ये भी लिखा जाएगा. वर्किंग कंडीशंस, लोकेशन, ठीक है, एंड इट ऑल्सो कवर्स वॉट रोल हैज़ टू बी ऑफर्ड. इज़ इट ऑफिस बेस्ड, इज इट रिमोट, और इज इट फील्ड वर्क, इज इट हाइब्रिड, इज इट वर्क फ्रॉम होम, जितना भी आजकल चल रहा है वो सब चीज़ें इसमें मैंशन की जाएंगी. उसके बाद एनवायरमेंट फैक्टर्स, ठीक है, आप जहाँ पे काम कर रहे हो उसका एनवायरमेंट फैक्टर्स कैसे हैं, बिहेवियरल फैक्टर्स कैसे हैं, वो चीज़ों की भी इन्फॉर्मेशन जॉब डिस्क्रिप्शन में दी जाती है. एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट वन इज़, क्या आपकी रिक्वायरमेंट, जब आपकी एम्प्लॉयमेंट है जिसके लिए आप अप्लाई कर रहे हो, क्या वो फुल टाइम रहेगी या आप कॉन्ट्रैक्ट पे काम करेंगे या पार्ट टाइम रहेगी, इसकी इन्फॉर्मेशन भी आपको जॉब डिस्क्रिप्शन के थ्रू मिल जाती है. ठीक है, तो प्राइमरी जो एम होता है वो जॉब डिस्क्रिप्शन का, वो है क्या बेसिकली. पहला है कि आपके जो जॉब रोल है उसको डिफाइन करना क्लियरली, ठीक है, और आपके एक्सपेक्टेशन को सेट ऑफ करना प्रॉपर तरीके से, कि आपने जो एक्सपेक्ट किया था क्या वो एक्सपेक्टेशन किसी एक जॉब डिस्क्रिप्शन से आपकी डिफाइन हो रही है, मीट कर रही नहीं कर रही है. अगर आपने एक्सपेक्ट किया है और जॉब डिस्क्रिप्शन उसके अगेंस्ट है तो आप उस चीज़ कंपनी के लिए अप्लाई नहीं करेंगे ना. तो जहाँ पर आपने अप्लाई किया है आपके सेट एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग, अगर जॉब डिस्क्रिप्शन में वो प्रोफाइल मैंशन है तभी आप उस जॉब के लिए आगे बढ़ेंगे, तभी आप अप्लाई भी करेंगे, राइट. सेकेंड इज अट्रैक्ट एप्लीकेंट्स विद द राइट क्वालिफिकेशंस एंड लेवल्स ऑफ एक्सपीरियंस. अब कोई जॉब है मिडिल लेवल जॉब है, वहाँ पे मांगा हुआ है कि आपको 10-15 ईयर्स का एक्सपीरियंस चाहिए और आपके कुछ कुछ हैंड टू हैंड स्किल्स होनी चाहिए, और सपोज कि कोई टेक्निकल स्किल है, कोई पावर पॉइंट की स्किल है, MS ऑफिस की स्किल है, तो अगर वो मैंशन किया हुआ है प्रॉपर तरीके से कि आपको ये जॉब ये क्वालिफिकेशन वाले ही अप्लाई करें, तो देन यू विल सी टू इट ना कि क्या आप उस पैरामीटर में फिट बैठते हुए नहीं, ओनली देन यू विल अप्लाई फॉर इट. इससे फ़ायदा क्या होगा कि इट डिस्करेजेस अनसूटेबल कैंडिडेट्स फॉर अप्लाइंग. तो बेसिकली जो आपके एप्लीकेंट पूल होता है वो आपके लिमिटेड रहेगा, क्योंकि आपने जो रिक्वायरमेंट्स मांगी हैं और जो आपके पास रिक्वायरमेंट्स हैं, ठीक है, जो आपके पास स्किल्स हैं और जो रिक्वायरमेंट्स मांगी गई हैं वो मैच जो करेंगी वही जो कैंडिडेट है वो फिल करेगा इसको. दैट मीन्स वो अननेसेसरी टास्क ऑफ देन डीसेलेक्टिंग रिज्यूमेज और CVs उसकी वो जो है वो चीज़ बच जाएगी. ठीक है, इससे क्या होगा जॉब डिस्क्रिप्शन से कि एक रेफरेंस पॉइंट मिल जाता है मैनेजर्स, जो HR मैनेजर्स होंगे और जो टेक्निकल मैनेजर्स होंगे, कि जो आपके जो इवेल्यूएट जो जॉब है उसको इवेल्यूएट करना, कि जो नया पार्टनर आपको ज्वाइन करने वाला है एज जॉइनी आपको ज्वाइन करने वाला है उसका परफॉर्मेंस कंपेयर करने के लिए जो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आउटलाइन की गई हैं पहले से जॉब डिस्क्रिप्शन में, राइट. तो उनके लिए एक रेफरेंस पॉइंट हो जाता है कि हमने ये मेंशन किया हुआ था जॉब डिस्क्रिप्शन में, आपने अप्लाई किया है, दैट मींस
यू हैव दिस कॉन्फिडेंस कि जो आप लिखा हुआ है या जो जो JD में आप लिखा हुआ है उसके लिए आप एलिजिबल हैं, राइट. द नेक्स्ट वन इज इंडिकेट्स वेदर द जॉब इन क्वेश्चन अलाइंस विद द कैंडिडेट्स इंटरेस्ट स्किल सेट गोल्स एंड कैरेक्टर. वेरी इंपॉर्टेंट, आपका इंटरेस्ट होना चाहिए उस जॉब को करने के लिए, बिकॉज इफ यू आर नॉट इंटरेस्टेड इन डूइंग द जॉब देन देर इज नो पॉइंट ऑफरिंग अ जॉब टू यू. ओके, अगर आप इंटरेस्टेड ही हैं, आपने सोचा कि मेरे को IT सेक्टर में काम करना है या मुझे इंडस्ट्रीज में काम करना है, मैन्युफैक्चरिंग में काम करना है, बट आपका इंटरेस्ट किसी और चीज़ में है, तो इट हार्डली मैटर्स कि आपकी स्किल मैटर करते हैं, स्किल आपकी वही है रिक्वायर्ड जो आपको चाहिए नहीं चाहिए, बट आपका आपका इंटरेस्ट ही नहीं है तो आप नहीं काम कर पाओगे. यू विल ज्वाइन द कंपनी एंड दे लीव इट, राइट. तो यहाँ पे इसलिए जॉब डिस्क्रिप्शन में ये चीज़ें बताई जाती हैं, पहले से आप सोच लो कि आपको ये चीज़ें यही ऑफर की जाएंगी, आपको करनी है, देन गो अहेड, अदरवाइज जस्ट लीव इट. ठीक है, नेक्स्ट वन इज डेमोंस्ट्रेट कंपनीज एक्सपेक्टेशंस अलाउिंग द कैंडिडेट्स टू जज इफ देयर क्वालिफिकेशंस आर सफिशिएंट फॉर द पर्टिकुलर जॉब और नॉट. पहले इससे पहले हमने बात करी कंपनी की एक्सपेक्टेशन भी जॉब डिस्क्रिप्शन में दिखाई देती हैं, क्योंकि मिशन के बारे में तो पता, कंपनीज का इंट्रो भी पता उसमें किया बताया जाता है, तो कैंडिडेट्स को पता होना कि वो जज कर सके कि जो क्वालिफिकेशन मांगी गई है और उनके पास जो है क्या वो सफिशिएंट है उस पर्टिकुलर जॉब को फुलफिल करने के लिए, राइट. द लास्ट वन इज प्रोवाइड्स कैंडिडेट विद अ बेसिक आइडिया ऑफ व्हाट काइंड ऑफ क्वेश्चंस कैन बी एनकाउंटर्ड ड्यूरिंग इंटरव्यू राउंड. सिंपल, JD आपको दिया हुआ है, अब आपको पता है कि आपने इसके अकॉर्डिंग प्रिपेयर करना है अपने आप को, देन यू हैव टू हैव एन आइडिया कि जो आप अप्लाई कर रहे हो तो आपको एक बेसिक आइडिया है ना कि आप किस प्रोफाइल के लिए अप्लाई कर रहे हो, तो आपको क्वेश्चंस का थोड़ा बहुत आइडिया लग जाएगा कि हाँ मेरे से इस किस्म के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं इंटरव्यू के राउंड पे. ठीक है, अब व्हाई इज जॉब डिस्क्रिप्शन इंपॉर्टेंट. पहला व्हाई, बिकॉज इट डिफाइंस द जॉब एंड मेक्स इट क्लियर ऑफ फॉर द कैंडिडेट्स इफ दे आर सूटेबल फॉर द करंट जॉब और नॉट. इसलिए इंपॉर्टेंट है कि आपको पहले से आपके दिमाग में क्लियर कर लेगा कि जो कैंडिडेट्स रिक्वायर्ड, जो क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड हैं, आप सूटेबल हो उसके लिए और क्या कंपनी उसके लिए आपको सूटेबल मानती है या नहीं, राइट. गिव्स अपॉर्चुनिटी फॉर द इंटरनल कैंडिडेट्स एंड क्रिएट्स अ प्लेटफॉर्म फॉर सक्सेशन प्लानिंग. अब सक्सेशन प्लानिंग एक टर्म है, वील डिस्कस इट लेटर. इसमें क्या होता है कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जब आप नई पोजीशन हायर कर रहे हो तो आप देखते हो सबसे पहले अपने इंटरनल कैंडिडेट्स जो आपके पास ऑलरेडी काम कर रहे हैं, क्या उनके पास वो स्किल्स वो पजेस करते हैं नहीं करते हैं. तो उन अगर वो इंटरनल कैंडिडेट जो ऑलरेडी कंपनी के इन्वायरमेंट से वाकिफ़ हैं, जिनको पता है कि कंपनी में किस तरीके से काम किया जाता है किसी ऑर्गेनाइजेशन में, तो उनके लिए भी एक अपॉर्चुनिटी की तरह काम करता है अगर कोई वैकेंसी क्रिएट होती है और उसका अगर जॉब डिस्क्रिप्शन बाहर आता है तो, राइट. देन द थर्ड वन इज रिक्रूट एंड हेल्प इन सिलेक्टिंग सूटेबल कैंडिडेट. सिंपल, जो हमने पहले बात करी. एंड JD से ही आपकी सैलरी रेंज हेल्प्स निकाली जाएगी जो कि आपको एम्प्लॉयर एंड द कैंडिडेट को एक मूट पॉइंट पे, एक डिस्कशन पॉइंट पे लाके खड़ा कर देगी कि हाँ ये रिक्वायरमेंट कंपनी ने मांगी गई थी और ये रिक्वायरमेंट मेरी, ये स्किल सेट मेरे पास है. तो अब दोनों में डिस्कशन चलेगा कि हाँ हम इस सैलरी पे अग्री कर रहे हैं जो प्रोस्पेक्टिव सैलरी ऑफर की जाएगी किसी को. ठीक है, ऑब्वियसली एज पर द इंडस्ट्री स्टैंडर्ड्स या जो भी वो फॉलो करते हैं कंपनी में. देन द सेकेंड जो पार्ट था हमारा जॉब एनालिसिस का, दैट वॉज जॉब स्पेसिफिकेशन. जॉब डिस्क्रिप्शन वी हैव डिस्कस्ड, नाउ इफ वी कम टू जॉब स्पेसिफिकेशन. सो जॉब स्पेसिफिकेशन क्या होता है, इट स्पेसिफाइज द मिनिमम एक्सेप्टेबल क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड बाय एन इंडिविजुअल टू परफॉर्म द टास्क एफिशिएंटली. जॉब डिस्क्रिप्शन में क्या था कि जॉब की क्या रिक्वायरमेंट है वो बताया था. ठीक है, कि जॉब में क्या क्या चीज़ें करनी होती हैं. जॉब स्पेसिफिकेशन में कैंडिडेट की क्या क्या एक्सपेक्टेड, क्या क्या रिक्वायरमेंट हैं जो कि उससे एक्सपेक्टेड हैं कि वो होगी उसके पास एक लेवल ऑफ वर्क परफॉर्म करने के लिए, टास्क परफॉर्म करने के लिए एफिशिएंटली. ठीक है, इट एंटेल्स लेवल ऑफ एक्सपीरियंस, फिजिकल, इमोशनल, टेक्निकल एंड कम्युनिकेशन स्किल्स रिक्वायर्ड टू परफॉर्म अ जॉब, रिस्पॉन्सिबिलिटीज इन्वॉल्व्ड इन अ जॉब, राइट. जॉब स्पेसिफिकेशन हेल्प्स कैंडिडेट्स एनालाइज वेदर दे आर एलिजिबल टू अप्लाई फॉर अ पर्टिकुलर जॉब वैकेंसी और नॉट, राइट. ये इंडिविजुअल के लिए खुद डिसाइड करने के लिए है स्पेसिफिकेशन का, कि क्या वो खुद अपने आप को किसी एक जॉब के लिए एलिजिबल मानते हैं नहीं, राइट. सो इट गिव्स डिटेल इन्फॉर्मेशन अबाउट एनी जॉब इंक्लूडिंग जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज, डिजायर टेक्निकल एंड फिजिकल स्किल्स एंड जो उनकी कॉन्वर्सेशनल या कम्युनिकेशन एबिलिटी होगी एंड मच मोर. ठीक है, तो ये बेसिक आइडिया है जॉब स्पेसिफिकेशन का. जॉब स्पेसिफिकेशन के चार पैरामीटर्स हैं बेसिकली जो मेजर करते हैं. पहला है एसेंशियल क्वालिफिकेशंस, देन द एक्सपीरियंस अ पर्टिकुलर इंडिविजुअल इज हैविंग,
उसकी पर्सनैलिटी के ट्रेट्स क्या हैं और वो स्किल्स एंड नॉलेज जो प्रोसेस करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे यू कैन रीड इट आउट। पहला एजुकेशन क्वालिफिकेशन है कि दिस पार्ट कवर्स द डिजायर्ड एजुकेशन ऑफ द कैंडिडेट, स्पेसिफिक टर्म्स सच एज आइदर द कैंडिडेट इज ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट, जो भी चीज़ें मांगी गई हो वो यहाँ पे दी जाती हैं। अब सपोज कितनी पोजीशंस ऐसी होती हैं जहाँ पे लिखा होता है कि ग्रेजुएट कैन अप्लाई, ठीक है, वहाँ पे ये मेंशन नहीं किया कि अगर आपके पास MBA MA है तो अप्लाई नहीं कर सकते हैं। उन्होंने कहा ग्रेजुएट कैन अप्लाई, दैट मीन्स उससे ऊपर जितने भी लोग हैं अप्लाई कर सकते हैं, बट इफ़ यू आर नॉट अ ग्रेजुएट यू कैन नॉट अप्लाई बिकॉज दैट्स द मिनिमम स्टैंडर्ड ऑफ क्वालिफिकेशन दैट इज बींग आस्क फ्रॉम यू, राइट। तो अगर आप ग्रेजुएट नहीं हो और ग्रेजुएट के साथ अगर आप PhD भी हो तभी अप्लाई कर सकते हो बिकॉज मिनिमम क्वालिफिकेशन है ग्रेजुएशन, राइट। देन इज एक्सपीरियंस। सो जॉब स्पेसिफिकेशन क्लियरली हाईलाइट द रिक्वायर्ड एक्सपीरियंस इन द प्रिसाइज डोमेन टू परफॉर्म द जॉब। अब इसमें क्या लिखा है, इन द प्रिसाइज डोमेन, आपके पास भले ही 10 साल का 15 साल का एक्सपीरियंस हो बट जिस डोमेन में या जिस स्किल सेट की रिक्वायरमेंट है अगर वो नहीं है आपके पास तो आप उस जॉब के लिए सूटेबल नहीं है। फिर हार्डली मैटर्स कि आपके पास 15-20 ईयर्स का एक्सपीरियंस है, राइट। सो इट इंक्लूड्स डिटेल्स सच एज एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड इन विच इंडस्ट्री, नंबर ऑफ ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस, पोजिशन या डोमेन जिस पर भी आप काम कर रहे हो, अगर वो एग्जैक्टली नहीं है जो रिक्वायर्ड है तो आपकी क्वालिफिकेशन या स्किल मैटर नहीं करती या नंबर ऑफ ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस भी मैटर नहीं करता। देन वी हैव स्किल्स एंड नॉलेज। दिस सेक्शन एक्सप्लेन्स द स्किल्स सच एज कम्युनिकेशन स्किल्स, लीडरशिप क्वालिटी, टीम मैनेजमेंट, बेसिकली जितनी भी चीज़ें एक कंपनी में काम करने के लिए या फिर एक टीम में काम करने के लिए रिक्वायर्ड होती है यहाँ पे उसकी स्किल्स एंड नॉलेज को मेजर किया जाता है, राइट। अब आपको नॉलेज कितनी है, मार्केट नॉलेज कितनी है, अपने स्किल की अपने डोमेन की नॉलेज कितनी है, आज आप क्या प्रोफिशिएंट हैं किसी स्किल में, अगर ये चीज़ है दैट मीन्स जो जॉब स्पेसिफिकेशन आपको दिखाया गया था या जो आपका है वो इस पर्टिकुलर जॉब के लिए आपको अप्लाई करने के लिए मोटिवेट करेगा। देन वी हैव पर्सनैलिटी ट्रेट्स एंड कैरेक्टरिस्टिक्स। हियर सिचुएशनल बेस्ड ट्रेट्स एंड कैरेक्टरिस्टिक्स आर कवर्ड, ठीक है। कंपनी में ऑर्गेनाइजेशन में अलग अलग किस्म की सिचुएशंस आती हैं, आप किसी सिचुएशन को किस तरीके से डील कर रहे हो दैट शोज योर मैच्योरिटी टू डील इन एन ऑर्गेनाइजेशन या फिर इन अ टीम, राइट। क्योंकि हर चीज़ को कैसे हैंडल किया जाता है कि किसी कॉम्प्लेक्स सिचुएशन को कोई एम्प्लॉय कैसे हैंडल कर रहा है एक ऑर्गेनाइजेशन में, दैट काउंट्स फॉर इट्स पर्सनैलिटी ट्रेट्स। ये स्पेसिफिकेशन का पार्ट है, नॉट जॉब डिस्क्रिप्शन का, ठीक है। इमोशनल इंटेलिजेंस इज वेरी इंपॉर्टेंट, हैज़ ऑल्सो बीन गिवन इम्पॉर्टेंस इन दिस सेक्शन ऑफ द जॉब स्पेसिफिकेशन। इमोशनल इंटेलिजेंस का मतलब है कि वेन यू आर वर्किंग इन अ टीम एनवायरमेंट इन एन ऑर्गेनाइजेशन देन हैज़ टू बी देर आर दे विल बी टाइम जहाँ पे कुछ चीज़ें आपके अकॉर्डिंग आपके फेवर में नहीं चल रही होंगी, बट वहाँ पे हाउ वेल आर यू कंडक्टिंग योर सेल्फ, कि आपका काम भी सफर नहीं हो रहा एंड आप किसी से कॉन्फ्लिक्ट में भी नहीं आ रहे हो, सो दैट मैटर्स अ लॉट फॉर द इंटरव्यू हु इज़ इंटरव्यूइंग यू, कि आपकी पर्सनैलिटी ट्रेट्स को वो मेजर करेगा और उसके अकॉर्डिंग आपको जॉब ऑफर करेगा, ओके। देन जॉब डिस्क्रिप्शन एंड जॉब स्पेसिफिकेशन आर टू इंटीग्रल पार्ट्स ऑफ जॉब एनालिसिस एज वी हैव डिस्कस्ड राइट नाउ। दे डिफाइन अ जॉब होलिस्टिकली एंड गाइड्स बोथ द एम्प्लॉयर एंड द कैंडिडेट्स ऑफ हाउ टू गो अबाउट द प्रोसेस ऑफ हायरिंग, ट्रेनिंग, रिटेनिंग एंड रिमूविंग एन इंडिविजुअल, राइट। दीज फोर जो पैरामीटर्स हमने लिखे हैं, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि जॉब स्पेसिफिकेशन एंड जॉब डिस्क्रिप्शन से आप किसी की प्रोसेस को हायरिंग, ट्रेनिंग, रिटेनिंग एंड देन रिमूविंग एन इंडिविजुअल, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि हायर तो कर रहे हो, ट्रेन भी कर रहे हो, उसको रिटेन करने की कोशिश भी कर रहे हो और अगर वो प्रॉपर तरीके से परफॉर्म नहीं कर रहा देन यू हैव द होलसम राइट टू रिमूव दैट इंडिविजुअल ऑल्सो। सो बोथ ऑफ दीज प्रोसेसेस आर एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट एंड नेसेसरी टू टैप द पोटेंशियल एज पर द रिक्वायर्ड नीड। द नेक्स्ट वन इज जॉब इवैल्यूएशन। जॉब इवैल्यूएशन आप करते हो जब आप जॉब एनालिसिस एंड का पार्ट जो कि जॉब डिस्क्रिप्शन, जॉब स्पेसिफिकेशन दोनों को आप कंडक्ट कर चुके होते हो, देन इट्स योर टाइम टू इवैल्यूएट द जॉब, राइट। इसका मतलब है इट एनालाइजिंग एंड असेसिंग वेरियस जॉब सिस्टमैटिकली टू असर्टेन देयर रिलेटिव वर्थ इन एन ऑर्गेनाइजेशन। आपने GD निकाला, JS निकाला, आपने किसी को हायर किया, बट उस क्या उस जॉब की वर्थ है, रिलेटिव वर्थ मतलब कंपेयर जब हम करते हैं दो जॉब्स को तो क्या उसकी वो वर्थ है जो आपने ऑफर किया, उसको आप जॉब इवैल्यूएट करोगे तब आपको पता चलेगा, राइट। सो इट इन्वॉल्व्स डिटर्मिनेशन ऑफ रिलेटिव वर्थ ऑफ ईच जॉब फॉर द पर्पस ऑफ एस्टैब्लिशिंग वेज एंड सैलरी डिफरेंशियल्स। बेसिकली कंपनी जब किसी को हायर करती है फ्री में हायर नहीं करती, मेन कंसर्न होता है सैलरी एंड वेज या फिर उनको पैसा प्रोवाइड कराना जिसके लिए वो काम करवा रहे हैं, काम करवाएंगे तो पैसा दिया जाएगा,
बट जॉब इवेल्यूएशन में ये मेजर किया जाएगा कि क्या हम जो काम करवा रहे हैं उसकी वो जो वर्थ हमने डिसाइड की है क्या वो सही है या नहीं है, राइट। इसका काम बेसिकली आपका होता है कि वेज और सैलरी को, ग्रेड्स को जस्टिफाई कराना कि हमने जो भी ऑफर किया अभी तक क्या वो जस्टिफाइड है या नहीं इवेल्यूएशन के थ्रू। फीचर्स क्या हैं जॉब इवेल्यूएशन के? सो इट अटेम्प्ट्स टू असेस जॉब्स नॉट पीपल। वो किसी इंडिविजुअल को असेस नहीं कर रहे, वो उसकी जॉब को असेस करेंगे क्या वो जॉब की रिक्वायरमेंट है या नहीं, क्या वो जॉब उतना पैसा डिमांड या सप्लाई में काम कर पा रही है या नहीं, या इस काम के इतने पैसे दिए जाने चाहिए या नहीं, ठीक है। सो इट्स द आउटपुट प्रोवाइडेड बाय जॉब एनालिसिस। बेसिकली अब एनालिसिस किया आपने, जो रिजल्ट आपका आया आपने उसे एवेल्यूएट किया, तो वो उसका आउटपुट है। इट डज़ नॉट डिज़ाइन वेज स्ट्रक्चर, नहीं वो वेज स्ट्रक्चर डिज़ाइन नहीं करता, वो रैशनलाइज करता है सिस्टम को आपके अलग अलग जो सेपरेट हमें रेट्स निकाले हुए हैं कि अलग अलग चीज़ हम इंसान को या अलग अलग लेवल पे जो काम कर रहे हैं उसको अलग अलग हम सेपरेट पे करेंगे, उसको रैशनल अप्रोच प्रोवाइड कराता है जॉब इवेल्यूएशन, ठीक है। ये कभी भी एब्सोल्यूट नहीं होता, इट्स ऑलवेज कंपेरेबल, हमेशा रिलेटिव होता है कि एक पर्टिकुलर जॉब को आप कंपेयर करते हो उसके अकॉर्डिंग देखते हो कि हाँ यहाँ पे ये चीज़ यहाँ दी जा रही है तो इस चीज़ के लिए ये चीज़ हम दे सकते हैं या नहीं दे सकते हैं। ओके, नाउ व्हाट आर द एडवांटेजेस ऑफ जॉब इवेल्यूएशन? टू इस्टेब्लिश एन ऑर्डरली रैशनल सिस्टमैटिक स्ट्रक्चर ऑफ जॉब्स बेस्ड ऑन देयर वर्थ इन द ऑर्गेनाइजेशन, ये हमने पढ़ लिया। सेकेंड इज टू असिस्ट इन सेटिंग पे रेट्स दैट आर कंपेरेबल टू दोज ऑफ इन सिमिलर जॉब्स इन अदर ऑर्गेनाइजेशन टू कंपेयर द मार्केट प्लेस फॉर बेस्ट टैलेंट। हमने देखा था ना कि जॉब इवेल्यूएशन का मतलब होता है कि कोई अगर एम्प्लॉय यहाँ काम कर रहा है, उसी लेवल पे दूसरे एम्प्लॉय दूसरी कंपनी में काम कर रहा है, तो वो मेजर करेगा कि जो हम ऑफर कर रहे हैं या दूसरी कंपनी वाला जो ऑफर कर रहा है उसमें डिफरेंस कितना है, अगर डिफरेंस है तो वो क्यों है, ये मेजर करने का काम जॉब इवेल्यूएशन का है। उसके बाद टू इंश्योर दैट फेयर एंड इक्विटेबल कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज़ इन रिलेशन टू द ड्यूटीज इज प्रोवाइडेड टू द डिजर्विंग एम्प्लॉय, ठीक है। ये भी देखना है कि अगर उसको कम मिल रहा है तो उसको फेयर या इक्विटेबल कॉम्पनसेशन दिया जाए अगर वो जो काम कर रहा है, अदरवाइज ही वॉन्ट स्टिक टू द कंपनी। अब उसे पता चलेगा कि उसी काम के लिए दूसरी कंपनी में उसे ज़्यादा पैसा मिल रहा है तो वो चला जाएगा, राइट। वट आर द मेथड्स ऑफ जॉब इवेल्यूएशन? पहला है फैक्टर कंपेरिजन सिस्टम, देन ग्रेडिंग सिस्टम, देन वी हैव रैंकिंग सिस्टम एंड देन पॉइंट्स रैंकिंग सिस्टम। ओके, तो विल स्टार्ट विथ रैंकिंग मेथड। द रैंकिंग मेथड इज वन ऑफ द सिंपलेस्ट मेथड्स ऑफ जॉब इवेल्यूएशन। अंडर दिस सिस्टम जॉब रेटर्स रैंक वन जॉब अगेंस्ट अनदर विदाउट असाइनिंग पॉइंट वैल्यूज। ओके, आपने सिर्फ रेट करना है कि कौन सी जॉब बेटर कौन सी उससे कम। तो जॉब्स विद इन द ऑर्गेनाइजेशन आर अरेंज्ड फ्रॉम द मोस्ट डिफिकल्ट टू द सिंपलेस्ट और इन द रिवर्स ऑर्डर। आपने रेट किया जॉब्स को कि ये वाला जॉब जो मैं काम कर रहा हूँ वो सबसे डिफिकल्ट है या सबसे ईजी है, और जो वो वाला काम है वो ईजी है सिंपल है, आपने रेट कर दिया, राइट। सो दिस प्रोसेस इज रिपीटेड अंटिल ऑल जॉब्स हैव बीन असाइंड रिलेटिव पोजिशंस। ऑब्वियसली अगर आपकी 1 से 20 तक जॉब है तो आप असाइन करोगे कि सबसे डिफिकल्ट मुझे कौन सी जॉब लगती है, 20 तक जाओगे जहाँ तक आपकी जॉब है, तब आपको रिलेटिव आइडिया हो जाएगा कि मैंने सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट कौन सी जॉब आपने रखी है बींग एन एनालिस्ट, और सबसे सिंपल जॉब कौन सी यहाँ पे रखी हुई है। सो जॉब्स आर यूजली रैंक्ड इन ईच डिपार्टमेंट एंड देन द डिपार्टमेंट रैंकिंग्स आर कम्बाइंड टू डेवलप इन ऑर्गेनाइजेशन रैंकिंग। ऑब्वियस बात है, अब कंपनी में अलग अलग डिपार्टमेंट्स होते हैं, देर आर मेनी सेक्शंस, तो सेक्शंस के अंदर डिपार्टमेंट के अंदर यूनिट्स आपने डिवाइड कर लिया कि इस डिपार्टमेंट में मेरे को लगता है कि ये जॉब्स थोड़ा इजी हैं, उस डिपार्टमेंट में वो जॉब्स थोड़े इजी हैं, फिर ओवरऑल आप रेटिंग बनाओगे और आपको पता चलेगा कि कौन सी सब सिंपलेस्ट जॉब है जो यहाँ पे आपने डिसाइड करी है अपने रिलेटिव मेजरमेंट के अकॉर्डिंग, ठीक है। इसमें क्या है कि बिकॉज जॉब्स आर ओनली रैंक्ड इन टर्म्स ऑफ द ऑर्डर, वी डू नॉट नो द डिस्टेंस बिटवीन द रैंक्स, राइट। क्योंकि हमने इनको यूनिट असाइन नहीं करी है, हमने सिर्फ रैंक किया है अपने अकॉर्डिंग, अपनी अंडरस्टैंडिंग के अकॉर्डिंग कि मुझे सबसे डिफिकल्ट या सबसे ईजी ये जॉब लगती है, इसलिए ये सिर्फ एक रैंकिंग हो गई कि 1 2 3 4 5 6 ऐसे वाली रैंकिंग। सो इट इज़ नाइदर अ कॉम्प्रिहेंसिव नॉर अ सिस्टमैटिक टेक्निक। सिर्फ रैंकिंग आपने दे दी, नंबर्स दे दिए, तो एक कॉम्प्रिहेंसिव नहीं है ना सिस्टमैटिक है, बिकॉज एज पर द एनालिस्ट या जो इवेल्यूएटर है उसके अकॉर्डिंग अगर कुछ चीज़ें लिखी वो उसने बताया, राइट। द सेकेंड वन इज ग्रेडिंग मेथड। सो नंबर ऑफ जॉब क्लासेस और ग्रेड्स इज डिसाइडेड ऑन द बेसिस ऑफ जॉब एनालिसिस। ऑफ कोर्स जॉब एनालिसिस की थी उसके बाद ही इवेल्यूएशन होगा। तो जॉब ग्रेड्स कैन बी डिटरमिंड ऑन आइदर ऑफ टू बेसिस। ऑल जॉब्स में फर्स्ट बी रैंक एंड देयर नेचुरल क्लासेस मे बी डिटरमिंड।
द डिस्क्रिप्शन ऑफ ईच जॉब क्लास इज प्रिपेयर्ड कवरिंग ऑल जॉब्स फॉलिंग इन अ क्लास। ठीक है, ग्रेड मैप ने क्या किया, आपने ग्रेड्स के अकॉर्डिंग डिवाइड कर लिया कि ये एक पर्टिकुलर क्लास में जॉब आती है, दूसरी दूसरी क्लास में जॉब आती है। फिर वहाँ पे आपने क्या किया, उनका डिस्क्रिप्शन दिया हर जॉब का कि इसमें ये काम होता है, उसमें वो काम होता है। देन यू डिसाइडेड, देन यू ग्रेडेड जॉब एज पर द डिस्क्रिप्शन ऑफ द जॉब। द एडवांटेज ऑफ दिस मेथड इज दैट इट इज़ लेस सब्जेक्टिव राइट एज कम्पेयर्ड टू द रैंकिंग मेथड एंड इज एक्सेप्टेबल टू द एम्प्लॉयज। लेस सब्जेक्टिव कैसे है, क्योंकि यहाँ पे आपके पास इन्फॉर्मेशन ज़्यादा है किसी एक जॉब को, आपने उसको डिस्क्राइब भी किया है, ना सिर्फ नंबर दिए हैं। ठीक है, एंड ऑल्सो द एंटायर जॉब इज कम्पेयर्ड अगेंस्ट द अदर जॉब्स एंड इज नॉट ब्रोकन इनटू फैक्टर्स। पहले वाले में आपने क्या किया, आपने सिर्फ नंबर्स दे दिए। ठीक है, यहाँ पे क्या हुआ है कि अगेंस्ट सारी जॉब्स के अराउंड आपने कंपेयर किया है और तोड़ा नहीं उसे पार्ट्स में, जैसे जॉब थी उसको आपने रखा है विदाउट ब्रेकिंग इनटू सब पार्ट्स। The major limitation of this method is that the jobs may differ with respect to their content and the complexity, and by placing all under one category, the results may be overestimated or underestimated. Of course, अब आपने सबको एक पूल में रख लिया, ठीक है, आपने क्लासेस की हैं बट आपने फिर भी entire जो जॉब है उसको आपने कंपेयर कर लिया बाकी सारी जॉब से, तो यहाँ पर क्या हुआ कि जो आपने उनको एक ही पूल में रखा, तो इसमें इससे क्या हुआ, जो आपके रिजल्ट है वो आपके अकॉर्डिंग नहीं आएगा, उसमें वो कॉम्प्लेक्स होगा, क्योंकि हर जॉब का कंटेंट अलग अलग होता है, हर जॉब की रिक्वायरमेंट, उसको काम करने का तरीका अलग अलग होता है। ठीक है, तो या तो आपके रिजल्ट ओवर एस्टिमेट हो जाएगा या अंडर एस्टिमेट हो जाएगा एज पर योर एक्सपेक्टेशंस। थर्ड वन इज फैक्टर कंपेरिजन मेथड। दिस जॉब इज द जॉब इज इवेल्यूएटेड एंड द रैंक्स आर गिवन ऑन द बेसिस ऑफ सीरीज ऑफ फैक्टर्स। पहला फॉर एग्जाम्पल मेंटल एफर्ट या फिजिकल एफर्ट, स्किल्स के रिक्वायर्ड हैं या सुपरवाइजरी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं या नहीं, उसमें उस जॉब के लिए वर्किंग कंडीशंस क्या रिक्वायर्ड हैं, और जितने भी रेलिवेंट फैक्टर्स होते हैं वो आपने फैक्टर कंपेरिजन मेथड में इंक्लूड कर रखे हैं। ठीक है, दे आर अज्यूम्ड, दीज फैक्टर्स आर अज्यूम्ड टू बी कॉन्स्टेंट फॉर ईच सेट ऑफ जॉब्स राइट। दस ईच जॉब इज कम्पेयर्ड अगेंस्ट ईच अदर ऑन द बेसिस एंड इज रैंक्ड अकॉर्डिंगली। द एडवांटेज ऑफ दिस मेथड इज दैट इट इज कंसिस्टेंट and less subjective, thus appreciable by all. But however, it is the most complex and expensive method, of course. Factor comparison का क्या था कि आपने अलग अलग points में रख दिया ना इनको, factors अलग अलग कर दिए। जब आपने factors को अलग अलग measure करना है, जैसे mental effort को आपने अलग point दिए, physical effort को आपने अलग point दिए, working conditions को आपने अलग point दिए, और responsibility क्या है एक particular job के लिए उसको आपने अलग point दिए, तो आपने क्या किया कि हर एक job को अलग अलग तरीके से assign कर दिया, उसको फिर रैंक किया, तो ये थोड़ा इजी हो गया। इजी हो गया तो आपने इसको क्या किया कि इट्स एक्सेप्टेबल एंड अप्रिशिएबल बाय ऑल वाली कैटेगरी में आ गया। अब क्योंकि आपने इतने सारे पॉइंट्स में डिवाइड किया तो ऑब्वियसली बात है कि एक्सपेंसिव मेथड हो जाएगा। एंड द फोर्थ वन इज पॉइंट रेटिंग, पॉइंट रैंकिंग मेथड। ईच जॉब्स की फैक्टर इज आइडेंटिफाइड एंड देन द सब फैक्टर्स आर डिटरमाइंड। ठीक है, इसमें आपने पॉइंट रैंकिंग मेथड में क्या किया कि आपने सब फैक्टर्स में डिवाइड कर दिया, फिर दीज सब फैक्टर्स आर देन असाइन टू द पॉइंट्स बाई इट्स इंपॉर्टेंस। फॉर एग्जाम्पल द की फैक्टर टू परफॉर्म अ जॉब इज स्किल एंड देन इट कैन बी फर्दर क्लासिफाइड इन टू सब फैक्टर्स सच एज उस जॉब के लिए क्या ट्रेनिंग रिक्वायर्ड है, कम्युनिकेशन स्किल चाहिए नहीं चाहिए क्या उस जॉब के लिए, सोशल स्किल क्या है, आपने किसी को परसुएट करना है, इन्फ्लुएंस करना है, तो क्या वो एक स्किल रिक्वायर्ड है नहीं है। सो द पॉइंट रैंकिंग मेथड इज लेस सब्जेक्टिव एंड इज एन एरर फ्री एज द रेटर सीज द जॉब्स फ्रॉम द perspectives, फ्रॉम ऑल द perspectives। ठीक है, जैसे हमने ऊपर देखा कि आपने अलग अलग पॉइंट उसको फैक्टर्स में डिसाइड डिफाइन कर दिया कि ट्रेनिंग रिक्वायर्ड यहाँ पे है या नहीं, कम्युनिकेशन उसके लिए चाहिए या नहीं, पर्सुएशन स्किल्स मैटर करती है नहीं, बट द पॉइंट्स इन वेट स्केल हैज़ टू बी डिसाइडेड फॉर ईच फैक्टर एंड द सब फैक्टर्स। वही वाली बात हो गई, कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ जाएगी बिकॉज आपने हर फैक्टर के लिए, हर सब फैक्टर के लिए वही चीज़ें दोबारा दोबारा करनी है। नाउ द नेक्स्ट लेक्चर वुड बी ऑन जॉब डिज़ाइन। We'll be discussing the job design in the next lecture. Till then, I think I have made myself very clear with the job analysis part, job description, specification, and job evaluation part. Thank you so much.